اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرائے واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر شامل ہے پاکستان کا مستقبل۔ پاکستان کا مستقبل کیا محفوظ ہاتھوں کے اندر ہے؟ کیا ہم اپنے مستقبل کو بچانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں؟ کیا قانون سازی موجود ہے اور کیا قوانین کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے؟ ان تمام ایشوز کے اوپر بات کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں گے نواز شریف کو، کیا نواز شریف کو واقعتاً زہر دیا گیا، اور کیا حکومت پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے آرڈیننس جاری کر سکتی ہے؟ یہ وہ اہم سوال ہے جو آج ہائی کورٹ نے اٹھایا ہے۔ پروگرام کا آغاز کرنا اور آغاز سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ عباس چدھڑ ایڈوکیٹ آج ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شامل ہیں، ماہر قانون، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ بات کریں گے پاکستان کے مستقبل کی، جی ہاں، پاکستان کے بچوں کی۔ کیا پاکستان کے بچے محفوظ ہاتھوں کے اندر ہیں؟ کیا پاکستان کے بچوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جا رہا ہے جو زندہ قومیں اپنے مستقبل کو بچانے کے لیے کیا کرتی ہیں؟ تو میرا جواب اس حوالے سے نفی میں ہے۔ اگر آپ اپنے گرد و نواح کے اندر دیکھیں، اگر آپ اپنے دائیں بائیں دیکھیں، تو آپ کو محسوس ہوگا کہ ہم اپنے مستقبل، اپنے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں۔ کہیں وہ بھیک مانگتے نظر آتے ہیں، کہیں وہ کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جبکہ ابھی ان کی عمریں پڑھنے کی ہیں، ابھی ان کی عمریں کھیلنے کی ہیں۔ گزشتہ روز بھی ایک ایسا ہی واقعہ ہمیں لاہور کے سڑکوں کے اوپر نظر آیا، جہاں پر ایک 2 سال کی معصوم بچی ننگے پاؤں اور شدید سردی کے اندر بھیک مانگتی ہوئی نظر آئی۔ ایسے میں بہت سارے ادارے موجود ہیں، قانون موجود ہیں، لیکن ان بچوں کو بچانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر عمران شمسی موجود ہیں۔ عمران شمسی سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی عمران شمسی۔ جی بالکل، سب کرائم واچ کی ٹیم نے پہلے بھی کئی بار یہ جو ایسے واقعہ سامنے لائے کہ یہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی جانب سے جو ہے آپریشن تو کر دیا جاتا ہے، مگر وہی بچہ جس کے آپریشن کرنے کے بعد دوبارہ وہی بچہ ہوٹل کے اوپر کام کر رہا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے مختلف ایریاز کے اوپر جو ہے دکھائی دیا جاتا ہے۔ اور رات کو جب یہ رات کو سردی کے بیس کے اوپر جب یہ مانگتے ہیں مختلف اشاروں کے، لاہور کے اشاروں کے اوپر، تو اس کے بعد ان کے اوپر کوئی ترس کھانے والا نظر نہیں آتا۔ عمران شمسی، ایک تو یہ بھکاری بچے ہیں جو بھیک مانگتے نظر آتے ہیں، دوسری جانب ہمیں بچے سڑکوں کے اوپر نشہ استعمال کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ پہلے دیکھا گیا کہ سمت بانڈ کا نشہ کرتے تھے، لیکن اب بہت خوفناک قسم کے نشے جنہیں عام بڑا آدمی بھی استعمال کرتے ہوئے خوف زدہ رہتا ہے، وہ استعمال کرتے نظر آتے ہیں۔ کہ اس حوالے سے بھی ادارے کچھ کام کر رہے ہیں؟ صاحب ابھی تک تا حال یہ جو واقعات، جو نشہ جو چیزیں لے کر جو رات کے بچے جو رات کو وہاں پہ بھیگ مانگتے ہیں، اس کے ساتھ تو مختلف ایریاز کے اندر نشے کی جو چیزیں بھی بیچتے بھی ہیں مختلف اشاروں کے اوپر، اور اس کے ساتھ ساتھ لاہور کے مختلف ایریاز ہیں، جہاں پہ نولکھا کا ایریا ہے، داتا دربار کا ایریا ہے، یہ مختلف ایریاز کے اندر جو ہے یہ واقعات رونما ہوتے ہیں، مگر ابھی تک چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی طرف سے کوئی آپریشن نہیں کیا گیا جس کے اوپر زیادہ سے زیادہ کام کیا جائے۔ ابھی تک تا حال جو ہے مختلف ایریاز کے اوپر سرچ تو کیا جاتا ہے، مگر وہی بچے دوبارہ اسی جگہ پہ بھیک بھی مانگتے ہیں، کام بھی کرتے ہیں ہوٹلوں، مختلف ہوٹلوں کے اوپر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف ایریاز کے اندر جو بچے ہی پائے جاتے ہیں۔ عمران شمسی، بھیک ایک الگ ایشو ہے، بچوں سے چائلڈ لیبر جو ہے وہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن ابھی آپ نے یہ بات کی کہ بچے منشیات کا استعمال بھی کرتے ہیں اور بیچتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، ہمیں وہ بچے، معصوم بچے، ڈرگ ڈیلرز کے روپ کے اندر بھی نظر آتے ہیں۔ کیا پولیس اس حوالے سے کوئی کاروائی کرتی ہے، یا پولیس بھی خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے؟ ایسا بھی اسی طرح جب پولیس ایسے واقعات پہ جب دھیان دیتی ہے، جب پولیس پکڑتی ہے، تو اس کے بعد چند لمحوں بعد ہی پولیس جو ہے ان کو چھوڑ دیتی ہے بچوں کے۔ بہت بہت شکریہ عمران شمسی۔ آپ کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہو یا پولیس یا پھر کوئی دیگر ادارے اس حوالے سے اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ عباس صدر صاحب، کیا قانون اس حوالے سے بے بس ہے؟ قانون ناکافی ہے؟ کیا کوئی ایسی گنجائش موجود ہے کہ آج آپ نے بھکاری بچے کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو بھجوایا، اگلے روز آپ اس کی ضمانت کر دیتے ہیں ایک سمپل ایفیڈیوٹ کے اوپر؟ قانون سازی مکمل ہے یا قانون کے اندر کوئی ابہام ہے؟ معاملہ کیا ہے؟ رائے صاحب، جب جہاں تک قانون کی بات ہے، تو اگر ہم صرف اپنے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو دیکھ لیں، تو وہ پروٹیکشن کرتا ہے لائف کی اور لبرٹی کی، اور لائف وہ والی لائف جس میں انڈیپینڈنٹ ڈیسیجنز کو کر سکے۔
यहाँ पे जहाँ जैसे आपने कहा कि यहाँ पे बच्चों से जो उनको बेकारी बनाया जा रहा है, बल्कि बच्चों की ट्रैफिकिंग की जाती है, बच्चों को इधर उधर स्मगल करके उनके हाथ पांव ज़ाया करके और उनको बेकारी बनाया जाता है। तो इस हवाले से तो लॉ तो बिल्कुल बहुत से लॉ मौजूद हैं जिसके जिसके तहत जो है ये इन्होंने बाकायदा तौर के ऊपर काउंसल्स बनाई हुई हैं, आशियाना होम्स बनाए हुए हैं और इस तरह के नाम के ऊपर बहुत सी और चीज़ें इन्होंने बनाई हुई हैं, SOS विलेज SOS है विलेज है। जी लेकिन असल बात यह है कि आप इम्प्लीमेंट अगर उसको करें तो, अगर आप एक भिखारी को पकड़ कर मजिस्ट्रेट के पास ले जाएंगे तो वो उसके लॉ के मुताबिक वो बस ऑफेंस है, बल्कि इंटरफेरेंस भी आप समझे ऐसे ही होती है, वो उठा के उसको नेक्स्ट छोड़ने के अलावा चॉइस क्यों नहीं, क्योंकि आप अच्छा भिखारी आबाद को सदर साहब इस जेल वक्त दुनिया छोड़ नहीं चाइल्ड सकते। प्रोटेक्शन ब्यूरो की चेयरपर्सन सारा अहमद हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं, कवानीन का उनसे पूछ लेते हैं। सारा अहमद साहब वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। सारा अहमद साहबा, गुज़िश्ता रोज़ आपके अदारे ने एक बहुत अच्छा काम किया, एक 2 साल की मासूम बच्ची को रेस्क्यू किया जिसके वालदैन उससे जबरदस्ती भीख मंगवा रहे थे। वो बच्ची नंगे पांव इस शदीद सर्दी के अंदर भीख मांग रही थी। खराजे तहसीन पेश करते हैं आपको, लेकिन इसके साथ साथ जानना ये चाहते हैं आपसे कि क्या आप ये समझती हैं कि आपका अदारा इस हवाले से काम को मुकम्मल खुशअसलूबी के साथ सर अंजाम दे रहा है या कहीं कोई कमी कोताही मौजूद है? जी, एक तो मैं दिन न्यूज की टीम को शुक्रिया अदा करूंगी सबसे पहले कि उन्होंने हमें इस ये बच्चे के बारे में बताया जो अबैंडन 2 ईयर्स का बच्चा था, और आपकी अपने आपके चैनल की टीम के साथ ही मिलके हमने उसको रेस्क्यू किया और अब हमारे पास तहवील में है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की। और ये सिर्फ एक वाकया नहीं है, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो हर रोज हमारे पास ऐसी कॉल्स आती हैं, डिफरेंट मीडिया चैनल से आती हैं, थानों से आती हैं, हॉस्पिटल से आती हैं, जिस पर हम जो है कार्रवाई करते हैं। मैं आपको एग्जांपल दूंगी, पिछले हफ्ते भी एक और चैनल के इंफॉर्मेशन पर हमने एक बच्चे को जो कि मेल नरिश था, वो 15 किलो उसका वेट होना चाहिए था, 1.5 साल का बच्चा, उसका वेट था 5 kg, उसको उसकी माँ ने दवाई पिला के जो है वो यूज करी थी, एक्सप्लॉइट करी थी चाइल्ड बेगरी के लिए, भीख मांगने के लिए। वो एक फुटपाथ पे इतनी ठंड में लाहौर में बैठी हुई महीनों से, एक तो हमें जैसी इन्फॉर्मेशन मिली एक चैनल के थ्रू हम गए उस बच्चे को लेकर और वो हमारे पास रह रहा है। दिस इज जस्ट वन एग्जाम्पल। इसके अलावा भी कचरे के ढेर से हमें एक बच्ची मिली शेखुपुरा, हमने उसको शिफ्ट करवाया लाहौर में, आप हमारे पास है। रोज ऐसे केसेस आते हैं बच्चों के जहाँ हम रेस्क्यू करते हैं बच्चों को। तो आई थिंक ये काम कोई और इदारा अभी कर नहीं रहा है पूरे पाकिस्तान में, सिर्फ पंजाब में नहीं। और मेरी पूरी कोशिश है कि जितने अच्छे तरीके से हो सके कोई कहीं बच्चा स्ट्रीट पे अकेले ना हो, ये इस तरह काम किया जाए कि तमाम बच्चों को हम हिफाजत प्रोवाइड कर सकें, तहफ़ुज़ प्रोवाइड कर सारा सकें अहमद पंजाब लोग। साहब, ये मैं समझता हूँ कि सिर्फ चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जिम्मेदारी नहीं है, सोसाइटीज़ के अंदर बराबर की जिम्मेदार है। सोसाइटी और ये अदारे मिलजुल कर काम करते हैं जिससे एक बेहतर सोसाइटी मार्ज़े वजूद के अंदर आती है। लेकिन बदकिस्मती के साथ है, एक जानब आप ये कह रही हैं कि रोज़ाना इस किस्म के वाकयात हो रहे हैं, आप बच्चों को रेस्क्यू करते हैं, लेकिन दूसरी जानब अगर आज इस लम्हे हम सड़क के ऊपर निकल कर देखें तो आपको हज़ारों की तादाद के अंदर सिर्फ लाहौर शहर के अंदर सड़कों के ऊपर भिखारी बच्चे, दुकानों के ऊपर काम करते हुए बच्चे, घरों के अंदर काम करते हुए बच्चे नजर आएंगे। क्या कानून के अंदर कोई कजी है या फिर हम लोग उस अंदाज के अंदर काम नहीं कर पा रहे जिस अंदाज के अंदर हमें काम करना चाहिए? जी मैं आपकी बात से इत्तेफाक करती हूँ कि एक स्टेट का डिपार्टमेंट अकेले नहीं कर सकता इस बीमारी का खात्मा जो कि बहुत बड़ी बुरे तरीके से फैली हुई है मुआशरे में। इसकी तमाम स्टेक होल्डर्स अगर अपना रोल प्ले करें, जैसे जिसमें मीडिया हो गया, जिसमें हमारा डिपार्टमेंट हो गया, जिसमें तमाम ये सिविल सोसाइटी हो गई और NGO, सब मिलकर इफ वी ज्वाइन हैंड तो आई एम श्योर कि हम इसको इरेडिकेट कर सकते हैं। जो आपने सिग्नल्स पे बच्चों की भिखारी बच्चों की बात की, इसका मैं आपको बताती हूँ कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो हर रोज एक रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहा है। तो रोजाना अराउंड 30 बच्चे हमें मिलते हैं, हम उनको पिक करते हैं और उनको लेके आते हैं, उनको सिर्फ रखते नहीं है अपने इदारे में, हम उनको रिहेबिलिटेट करते हैं और उनके वालदेन के खिलाफ FIR कटवाई जाती है क्योंकि हमारे PDNC एक्ट है। क्योंकि आपने लॉ की बात की तो मैं बताऊंगी कि पंजाब डेस्टिट्यूट निगलेक्टेड चिल्ड्रंस एक्ट है, उसमें सेक्शन 36A, इट्स ओनली फॉर चाइल्ड बेकरी, 36 और 36A वो लगवा के हम पेरेंट्स के खिलाफ जो है कोर्ट FIR करवाते हैं पुलिस के साथ मिलके, पेरेंट्स को गिरफ्तार, उसमें गिरफ्तारी भी है, मतलब इस जुर्म की काफी बड़ी सजा है कि अपने बच्चे को आप भिखारी बनाए, तो उसमें उनके खिलाफ सजा होती है और बच्चे को हम अपने पास रख लेते हैं और एक तरह से ये सजा होती है ताकि वो अगली दफा ये दोबारा काम ना करें। और हम खुद हुकूमत जाके कह रही है भिखारी बच्चों को, उनके वालदेन को, कि बच्चों को हमें दो, हम इनको अपने पास रखेंगे क्योंकि हमारा
रखते नहीं है, एक स्कूल है प्रॉपर हमारे इदारे में, हम उनको पढ़ाते हैं, हमारे पास डॉक्टर है अपना, तो बच्चे का तो बेहतरीन मुस्तकबिल नजर आता है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में, लेकिन जब हम इनको ये कहते हैं इनको समझ नहीं आती क्योंकि ये इनका जरिया आमदन है। अनफॉर्चुनेटली मेन जो ग्रास रूट कॉज है वो है गुर्बत, तो वालदैन बच्चों को इस्तेमाल कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए, लेकिन हम उनको एक ऑप्शन दे रहे हैं कि आप हमें दे दें बच्चा, पूरे उसके अखराजात, उसकी पढ़ाई, उसका रहना, सब खाना पीना हमारी जिम्मेदारी होगा जब तक वो 18 साल का नहीं हो जाता। और आपके चैनल के थ्रू मैं अपनी हेल्पलाइन का भी बताना चाहूंगी, 1121 1121 ये हमारी हेल्पलाइन है, कहीं कोई लावारिस, लापता, गुमशुदा कोई बच्चा देखे, चाइल्ड अब्यूज का कोई केस देखे, बच्चे का ज्यादती का, टॉर्चर का, हमें इन्फॉर्म करें ताकि हम जाके वहाँ एक्शन करें। कोई मेरे जब से मैं मौजूद हूँ कोई ऐसा केस नहीं है जो हमें रिपोर्ट हुआ हो और उस पर हमने फौरन एक्शन ना किया हो। नहीं, इस हवाले से सारा अहमद साहब हम आपको अप्रिशिएट करेंगे कि गुज़िश्ता रोज़ भी जब क्राइम वॉच की टीम ने इस हवाले से आपके अदारे से कांटेक्ट किया तो आप लोगों ने फौरन उस बच्चे को रेस्क्यू किया, लेकिन यहां पर सवाल ये है कि आप लोग उन बच्चों को जो भिखारी होते हैं उनके पेरेंट्स को जमानत पर वापस भी कर देते हैं, वो कौन सा कानून है और कितनी देर के लिए आप रख सकते हैं? क्या कानून इस बात को पाबंद नहीं करता कि उन बच्चों को उनके वालदैन के हवाले कभी भी ना किया जाए? अच्छा नहीं, मैं आपको बताती हूँ, कानून जो है ना वो ये कहता है कि पहले एक दफा अगर हम देखें एक बच्चे को एक कहीं पे भीख मांगते हुए, हम उसको अपनी तहवील में ले आए और उसको वापस जो है वालदेन को दे दिया जाता है, लेकिन अगर ये कानून में लिखा हुआ है अगर दोबारा देखें जो रिपीट ऑफेंडर्स होते हैं ना, रिपीट केस है अगर बेगरी का, फिर हम जो है उस पर वो एक्शन लिया जाता है सेक्शन 36 के तहत। तो वो एक्शन ये है कि बच्चे को तो ब्यूरो अपने पास रखेगा, वो जो ड्यूरेशन है वो जज हमारा जो चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट के वो तयन करते हैं, ये डिटरमिन, उसमें मेरा इंटरफेरेंस नहीं होता। और उसके अलावा जो पेरेंट्स है ना, जो वालिद है, उस पर कार्रवाई की जाती है, उस पर वो ये है, एक तो पेनल्टी है 10,000 से लेके 1,00,000 रुपए तक, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन द केस। इसके अलावा जेल भी है और वो है 3 महीने से लेके 1 साल तक। तो ये सजाएं तो मौजूद है, हो ये रहा था मैं आपको बताऊँ पहले, इन पे ना इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही थी, कानून था, बच्चा आता था और चला जाता था और कार्रवाई भी नहीं होती थी। बट आई एम इंशाल्लाह मेकिंग श्योर कि हर केस में हर मतलब कि वालदेन को कार्रवाई की जाए, उनको सजा मिले, क्योंकि जब तक सजा नहीं मिलेगी फिर वो चीज ठीक नहीं हो सकती और वो बच्चा हमें वापस उस सिग्नल पे नजर आता है। तो हम बहुत बहुत शुक्रिया सारा अहमद साहबा, बड़ी तफसील के साथ आपने हमें आगाह किया, आपने बताया कि कवानीन मौजूद हैं लेकिन माजी में इनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता था। ये वही बयान है जो माजी के अंदर भी चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के सरबराहान देते रहे हैं। सबा सादिक साहबा भी प्रोग्राम के अंदर आई थी जो गुज़िश्ता चेयरपर्सन थी, उनकी भी स्टेटमेंट तकरीबन ऐसी ही थी, लेकिन आज भी हाल अहवाल वही है जो माजी के अंदर था। अब्बास सदर साहब, सुना आपने सारा अहमद ने जो कहा, कवानीन का हवाला दिया उन्होंने, अब आप क्या कहते हैं? क्या कवानीन की मौजूदगी मौजूद है, कवानीन ढीले ढाले हैं, या फिर यहां पर कजियां मौजूद हैं, खामियां मौजूद हैं? नहीं, कवानीन तो ना होने के बराबर है ना। देखें, बात यह है कि आपने दो दो चीजें एक वक्त में करनी होती हैं। एक तो आपने वो जो बच्चा आपने रेस्क्यू किया है, जिसको वो खासतौर के ऊपर अगर वो उसे उसको भिखारी बना के उसे भीख मंगवाई जा रही है, तो ऐसे बच्चे के मुतल्लिक उसका फ्यूचर का फैसला करना। अब फ्यूचर का फैसला जहाँ पे पेरेंट्स होंगे वहाँ पे आप उनको वंस वो कह रहे हैं कि हमारे पास हम एक दफ़ा उनको वापस कर देंगे और सेकंड टाइम हम 36 में एफ आई आर करा देंगे, तो एफ आई आर क्या अवेलेबल ऑफेंस है, उसमें कोई जज किसी को होल्ड तो नहीं कर सकता। अच्छा, मेरा ये ख्याल है कि इसके अंदर होना ये चाहिए कि बुनियादी तौर के ऊपर जो पेरेंट्स हैं और जो बच्चा अगर भीख मांग रहा है और उसकी सर्टन एज, जारी बात है अब माइनॉरिटी में 17-18 साल जो बड़ा हो जाता है बच्चा, चाहे आप उसको 8 ईयर रख लें, 10 ईयर तक रख लें, एक लिमिट तक बच्चे की एज रखें और उसके बाद उस ऑफेंस को टू द एक्सटेंट ऑफ पेरेंट्स उसमें उसकी सज़ा बढ़ानी चाहिए और उसको नॉन अवेलेबल होना चाहिए। जहाँ पे माइनर बच्चा जो है वो उससे भीख मंगवाई जा रही हो, वो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी डायरेक्ट ओनर्स पेरेंट्स पे डाल देना चाहिए। और वो बच्चा जो खास तौर के ऊपर जिसको किसी वजह से माजूर किया गया है और किसी वजह से, जैसे उन्होंने बताया एक बच्चे का वेट उसका एज वाइज 15 किलो होना चाहिए था और उसको उन्होंने मेडिसिन दे के या जैसे भी उसके वेट को 5 किलो किया हुआ था ताकि उससे भीख मांग सके, तो ये आप इनफैक्ट असल में उस बच्चे के 324 के तहत उस बच्चे को आप मारने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे हालात में वो सेक्शन भी जो है एप्लीकेबल होने चाहिए जो हमारे पाकिस्तान पिनल कोड के हैं।
ये आप वंस करें, सेकंड टाइम भी करें, थर्ड टाइम भी करें, और ये पाकिस्तान लेवल पे, पूरे पाकिस्तान लेवल पे एक टाइम पे होना चाहिए। आप एक दफ़ा इसमें ऑर्डिनेंस, इतने ऑर्डिनेंस आप पास करते हैं, तो इस एक लॉ को तब्दील करके इसको बेलेबल की बजाय नॉन बेलेबल ऑफेंस कर रहे हैं। और सेकेंड, इसमें जो पेरेंट्स हैं उनको डायरेक्टली तौर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके शोल्डर पर शिफ्ट करें एक ख़ास एज तक। जब कई लोग बड़े हो जाते हैं, 12-15 साल के बाद बच्चे आवारा भी हो जाते हैं, तो उसके बाद जो अगर यहाँ कहीं पे डिसेबिलिटी कर दी है, किसी बच्चे का हाथ काट दिया है, पाँव काट दिया है, कोई उसको आंखों में प्रॉब्लम कर दी है, उसको जैसे उसको खास किस्म के मेडिसिन देके उसका वेट कम कर रहे हैं, या वो सर छोटा कर दिया जो जाता है सर जिसे छोटा कर धोले रहे, शाह का तो चूहा वहाँ कहते पे हैं। आप उनको, उनको जो रिस्पॉन्सिबल पेरेंट, जो पेरेंट्स हैं उनको डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबल करें और वो सेक्शन एप्लीकेबल करें। और ये करना किसने है, ये करना जो है ये इन ब्यूरो वालों ने है, जो जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की बात करते हैं, ये हम 30 डेली के बच्चे उठा लेते हैं, 32 लेते हैं, 2 लेते हैं, 10 लेते हैं। असल में बात ये है कि आप रिकमेंडेशन गवर्नमेंट को भिजवाएं कि इतनी तादाद के अंदर बच्चा जो है, इवन कि ये अपनी एक्टिविटीज़ करने के बावजूद भी आप देखें कि हर एक आपको जो सड़क है, अपना सड़क क्रॉसिंग है, है जो वहाँ पे आपको इशारे के ऊपर से सिग्नल के ऊपर बच्चों की बहुत बड़ी तादाद नज़र आती है जो भीख मांग रहे हैं डायरेक्ट, और वहीं से ये प्रोटेक्शन वाले भी गुजरे होते हैं, वहीं से पुलिस गुजरी होती है। पुलिस को पता नहीं है कि ये जुर्म है, पुलिस वालों को सबको पता है ना कि ये गलत चीज़ है, तो उसको क्या क्यों नहीं पकड़ते फौरी, अगर ये पुलिस की गाड़ी गुजर रही है वासे सर। तो ये दस बात लोग। आपकी बिल्कुल दुरुस्त हाँ है कि अदारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाइल्ड प्रोटेक्शन की ब्यूरो की ये जिम्मेदारी है, लेकिन वहां कुछ मुआशरती जिम्मेदारियां भी हैं, आपकी मेरी जिम्मेदारी भी है कि अगर हम अपने दाएं बाएं कुछ इस किस्म के हालात देखते हैं, बच्चों को भीख मांगता देखते हैं, तो हम जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की हेल्पलाइन है 1121, इसके ऊपर कॉल करें, हम अपनी मुआशरती जिम्मेदारियां अदा करें, बच्चों को अपने घरों के अंदर काम करने के लिए ना रखें। क्या आप समझते हैं कि मुआशरती तौर के ऊपर हम लोग अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं? देखिए राय साहब, एक जो जो रियल फैक्ट वो ये भी है कि हम मुस्लिम, माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है, हम इस्लाम के पैरोकार हैं, तो हमारे मज़हब के अंदर जो भीख देना, जो यानी किसी के हेल्प करना, दूसरे लफ्ज़ों में हेल्प करना, एक बड़ी एक अल्लाह ताला की तरफ से समझे कि हम सदका कर रहे हैं या हम उसको पैसे अपनी तरफ से दे रहे हैं, तो वो हमें एक बहुत बड़ी नेकी तसव्वुर की जाती है। अब होता क्या है, एक कॉन्सेप्ट इधर वे ये है कि आप इस कॉन्सेप्ट पे होते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो भी आया, बराबर अगर उसने कुछ मांगा तो उन्होंने उसको दे दिया, उन्होंने उसको डिस्कस नहीं किया कि ये तुम इसके काबिल हो नहीं हो, नहीं तुम्हें, तुम्हारा लेवल बनता है कि नहीं बनता। एक कॉन्सेप्ट ये हम रखते हैं, जब हम ये रखते हैं तो हम कहते हैं कि जिसने हाथ फैला दिया आप उसको अल्लाह के वास्ते कुछ ना कुछ दे दो, और वो उसमें क्या हो रहा है कि इनफैक्ट हम बच्चे के हाथ के ऊपर पैसे रख के एक तो एक बच्चे को उसकी ज़िंदगी को ख़त्म कर रहे हैं, वो बहाल नहीं होगा कभी भी माशरे के लिए, ये फाल वो रुकन नहीं बनेगा, इजी मनी का इजी कॉन्सेप्ट मनी आ है। गया। दूसरा आप क्या कर रहे हैं कि आप अपनी तरफ से तो नेकी कर रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर कोई उलमा कराम को चाहिए वो इस हवाले से एक आध कोई फतवा या किस तरह का इसके ऊपर इजमा वगैरह कर दें कि आप अगर रोड पे खड़े बच्चों को आप भीख ना दें और भीख देने से वो आपकी नेकी उस तरह की नेकी नहीं है, हर एक को पैसे देना आपकी कंपलसरी नहीं है। और दूसरा इसका एक फैक्ट ये है कि कुछ लोग इस बात को इग्नोर करते हैं, वो कहते हैं जी कि नहीं जी ये तो इनको तो देना नहीं चाहिए, ये वाकई। उम्मीद है कि इस हवाले से ना सिर्फ हम बतौर एक मुआशरा अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेंगे, बल्कि हुकूमत और अदारे भी अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए ना सिर्फ सख्त कानून साजी करेंगे बल्कि कानून के ऊपर अमल दरामद भी करेंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो नवाज शरीफ को जहर किसने दिया, इस हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपको बताया था कि नवाज शरीफ की जहर खानी से मुतल्लिक बात करेंगे, क्या नवाज शरीफ को जहर दिया गया, जहर दिया तो किसने दिया, क्योंकि नवाज शरीफ के खानदानी जराए एक मरतबा फिर ये दावा कर रहे हैं कि शायद नवाज शरीफ को जहर दिया गया है। इस हवाले से उनके नमूने जो हैं टेस्ट के लिए वो भिजवा दिए गए हैं मुख्तलिफ लेबॉरटरीज को, तफसीलात जानने के लिए अपने रिपोर्टर उमर बाबर से राबता करते हैं। जी उमर बाबर। जी बिल्कुल राय साहब, जैसा कि साबित वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की केस से मुताबिक यहाँ पर जो है बाकायदा तौर पर एक बोर्ड भी तश्कील दिया गया है कि उनकी रिपोर्ट के ऊपर बोर्ड जो है वो फाइनल रिपोर्ट देगा और उसको कबीना के इजलास में बहस किया जाएगा और उसके बाद फिर जो है इस बात का आदा किया जाएगा कि आइंदा के लिए कितने अर्सा के लिए जो है वो साबिक वजीर आजम जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है वो बैरून मुल्क रह सकते हैं, जबकि इस हवाले से
जो अब तक अजराय से मालूम हुआ है कि साबित वजीर आजम की फैमिली का ये कहना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जहर खानी करवाई गई थी और यही वजह है कि उनके जो टेस्ट हैं उनके नमूने जो है वो अमरीका भिजवाए गए हैं, जबकि साबित वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का लंदन के रॉयल ब्रॉम्पटन हॉस्पिटल में जो है वो तिब्बी मुआयना भी किया गया है। उनके प्लेटलेट्स जो है वो अभी तक मुस्तहकम नहीं हुए। फैमिली जराए का ये कहना है कि उन्हें शेप बनाते हुए काफी ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जबकि साबिक वजीर आजम को अमरीका या स्विट्जरलैंड के शहर जिनेवा भेजने का ऑप्शन भी मौजूद है। तहम इस सिलसिले में अभी सोच विचार है जो है वो की जा रही है, चूंकि साबिक वजीर आजम के जो जाती मुआलिज है डॉक्टर अदनान वो भी उनके साथ है और लंदन के मुकामी क्लिनिक में तिब्बी मुआयना जो है वो भी उनका करवाया गया है। और इस सिलसिले में PIT जो कि बताई गई थी साबिक वजीर आजम को, जो कि बीमारी आर्जा जो है जिसमें वो मुब्तला है, उसके लिए उनका जो है वो स्कैन भी किया गया है और इस हवाले से स्कैन की जो रिपोर्ट है उसका नतीजा जो है वो रवा हफ्ते तक आना कहा ये जा रहा है कि वो आ सकता। बहुत बहुत शुक्रिया उमर बाबर आपका। अगले हफ्ते तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के जहर खानी से मुतल्लिक टेस्टों के नमूने जो है उनका रिजल्ट आ जाएगा। अब्बास सदर साहब, एक तवील अरसा हो चुका है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बैरून मुल्क गए, कैसे डिटरमिन होगा कि अगर अगर उनको जहर दिया गया है उनके खाने के अंदर या किसी भी तरह, तो वो किस ड्यूरेशन के अंदर दिया गया? क्या वो जब हिरासत में थे तब दिया गया, या फिर जब वो घर आ गए तब दिया गया, या बैरून मुल्क गए तब दिया गया? हाउ कुड वी डिटरमाइन इट? राय साहब, जो जहर खुरानी उनको देना है जहर का उनके खाने में या किसी भी तरह से उनको जहर उनके बॉडी के अंदर डालना है, वो इसके दो एस्पेक्ट हैं। एक एस्पेक्ट इसका यह है पॉलिटिकल, क्योंकि जाहिर ये बात है कि कितना बड़ा लीडर है पाकिस्तान का, और दूसरा इसका एस्पेक्ट होगा लीगल कानूनी। अब कानूनी एस्पेक्ट ये है कि ये इतराज़ इन्होंने यहाँ पे भी किया था जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में अपना इलाज करवा रहे थे, और उस इलाज के दौरान एक दफ़ा वंस ये बात भी मीडिया पे आई थी कि वो उनके बेटे का क्लेम था कि उनको शायद जहर खुरानी की करवाई गई है। तो अब ये बात जब पाकिस्तान के अंदर वो थे तो इन्होंने इसकी कोई कंप्लेंट कहीं पर लॉन्च नहीं की है, कोई रिटर्न कोई एप्लीकेशन थाने में किसी कोर्ट में किसी इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर वो इन्वेस्टिगेट मैटर नहीं किया गया। और जब वो पाकिस्तान में इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया और ना ही उसकी कोई कंप्लेंट कहीं पे की गई है, तो अब वो जो सिनेरियो चेंज हुआ कि वो इस तरह के वो चले गए पाकिस्तान से बाहर जाके इलाज करवाने, तो वहाँ पर वो अगर उनके फैमिली के लोग किसी लेट्स सी किसी लेबॉर्टरी में उसको भिजवाते भी हैं और वो खुद से अपने अपनी तरफ से भिजवा रहे हैं, बजाय वहाँ पे कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं भिजवा रही, या तो वहाँ की किसी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को इन्वॉल्व किया जाता और उनको कंप्लेंट की जाती कि ये ड्यूरिंग पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इलाज के दौरान या उनको जो उनकी कस्टडी है, क्योंकि कस्टडी तीन चीज़ों तीन तरह की कस्टडी होती है आपके पास, आपको जॉब स्टेट कस्टडी में होते हैं, उसकी दो शक्लें हैं, एक आपकी इंटरिम कस्टडी जिसको पुलिस कहते हैं और दूसरी जुडिशियल कस्टडी जिसको हम कहते हैं कि ये जेल में चले गए। अब इन तीनों कस्टडियों के दौरान स्टेट रिस्पॉन्सिबल है इंसान की ज़िंदगी को बचाने के लिए, और कोई भी उसकी ज़िंदगी को इस तरह बगैर ड्यू कोर्स ऑफ लॉ नहीं ले सकता। और मेरा ख्याल है कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने जो जमानत मंजूर की थी उसके अंदर भी यही ग्राउंड थी कि मुल्ज़िम की जान बचाना मकसूद है। जी हाँ, जान बचाना मकसूद है। अब आप देखेंगे तो अगर इस कस्टडीज के दौरान मियाँ साहब को जहर दिया गया है तो ये कंप्लेंट पाकिस्तान में लॉन्च होनी चाहिए थी और पाकिस्तान में यहाँ पे उसकी फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन यहाँ होनी चाहिए थी। लेट्स सी आपने यहाँ नहीं करवाई, अब आप लंदन चले गए और लंदन जाके आप क्लेम करते हैं कि जी ये पाकिस्तान के अंदर इस तरह हुआ है, तो वहाँ आप सबसे पहले एजेंसी को इन्वॉल्व करें और वो जो टेस्ट आप करवा रहे हैं वो फिर गवर्नमेंट लेवल पर हों, फिर जाके आप पाकिस्तान में किसी के ऊपर किसी भी स्टेज को किसी, क्योंकि आप क्योंकि जहर खुरानी क्या कब हुई, किस तरह हुई, कौन सा जहर है, कितने क्वांटिटी में गया है, क्या साइड इफेक्ट्स हैं उसके, प्लेटलेट्स उसका जहर खुरानी का तल्लुक क्या है, ये सारी बातें जो हैं ये तब डिटरमिन होंगी जब आप कंप्लेंट का दायर करेंगे। पॉलिटिकल तौर के ऊपर अगर आप इनका टेस्ट भेज दें और कि कोई किसी लेबॉर्टरी से ये टेस्ट आ जाए कि जी उनको जो जहर दिया गया है, तो वो फिर एक रिपोर्ट लेके आप उसका पॉलिटिकल सहारा तो ले सकते हैं,
कानूनी सहारा आप तभी ले सकते हैं कि जब आप कोई लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी इधर चाहे या वहां पे भी हैं, वहां भी आप उसको इन्वॉल्व करें या फिर पाकिस्तान में इन्वॉल्व किया जाता। अच्छा अब्बास साहब, अगर इनके फैमिली को इस बात का यकीन हो जाता है रिपोर्ट्स आने के बाद कि वाकया मियां मोहम्मद वाशिफ को जहर दिया गया है, तो क्या उसके बाद कंप्लेंट हो सकती है, फिर एक प्रोसेस ऑफ लॉ स्टार्ट हो सकता है, एक प्रोसीजर के तहत उनके नमूने भिजवाए जा सकते हैं? जी बिल्कुल, अगर अगर वो समझते हों और ये बात सामने आ जाती है कि मियाँ साहब के जिस्म में जो है जहर के कोई ऐसे असरात हैं, तो उसके लिए उन्हें वो बिल्कुल पाकिस्तानी लॉ प्रोटेक्ट करेगा, वो ये डिले उनके पार्ट पे नहीं जाएगी, बिकॉज के वो तो इलाज के लिए गए हुए हैं और उनको ये शुबा नहीं नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो उस वक्त इंटरिम कस्टडी में थे, नैब की कस्टडी में, तो नैब की कस्टडी में रिस्पॉन्सिबिलिटी नैब की थी कि उनकी सेहत को देखना, उनके खाने को, उनके बाकी मामला को, सब कुछ देखना। अब अगर फ़र्ज़ करो बाहर की स्टेट से कहीं से किसी को लेबॉर्ट्री से ये बात सामने आ जाती है या प्राइवेटली आती है, तो ये बिल्कुल ये नवाज शरीफ फैमिली और मुस्लिम लीग के पास ये राइट होगा कि उसकी वो प्रॉपर यहाँ कंप्लेंट फाइल करें, और उस कंप्लेंट के बाद वहाँ की जो एजेंसी ने उसकी रिपोर्ट बनाई है उसके ऊपर भी डिपेंड करें करेंगे, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर उनका इस हवाले से इन्वेस्टिगेट होगा मैटर, तो फिर अगर साबित तो होता है। अब्बास सदर साहब, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में जब वो बैरून मुल्क हैं, क्या कोई और शख्स उनकी पार्टी का कोई रहनुमा या मरियम नवाज शरीफ जो है वो यहाँ पर दरख्वास्त दे सकती हैं और प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा? जी देखिए, दरख्वास्त दे सकती हैं, बिल्कुल दरख्वास्त आप जमा करवा सकते हैं, कंप्लेंट आप फाइल कर सकते हैं, लेकिन उसकी कनेक्ट आप उसको कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब की बॉडी के साथ, कि उनकी बॉडी के अंदर जहर के असरात हैं और वो जहर दिया गया है पाकिस्तान में, वो आप वो नैब पे एलिगेशन लगा दें, गवर्नमेंट पे लगा दें, किसी पे भी लगा इल्जाम दें ही है। तो ऐसे इल्ज़ाम को फिर इन्वेस्टिगेट करने के लिए बॉडी जो जिस बॉडी के अंदर जहर है वो उसको पाकिस्तान में आना पड़ेगा, मियां नवाज शरीफ साहब को फिर पाकिस्तान तशरीफ लाना पड़ेगी, और यहाँ आके फिर दोबारा से पाकिस्तानी लेबॉर्ट्री के तहत अगर ये बात सामने आती है कि वाकई इनको जहर खुराने की हुई और जहर दिया गया है, तो वो फिर एक हीनियस ऑफेंस है। मोहम्मद नवाज शरीफ एक बड़े रहनुमा है, क्या ये मुमकिन है कि जब उनका इलाज हो रहा हो, क्योंकि अभी वो बेल के ऊपर हैं, फर्ज कीजिए उनका इलाज मुकम्मल नहीं हो पाता, तो क्या हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत पंजाब या अदालत इस हवाले से किसी को डायरेक्ट कर सकती है कि आप वहां जाएं, वहां से नमूने लेकर यहां आए, या वहां पर उनके नमूने किसी अथेंटिक मुसद्दका लेबॉर्ट्री को भिजवाए जाए? जी देखिए, ये भी एक आपने बड़ा अच्छा सवाल आपने राइज किया है, कि बिल्कुल दुरुस्त आपने फरमाया कि अगर ऐसी कंप्लेंट ऑफिशियली फाइल होती है किसी लेवल पे, तो उसके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है, तो उस इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस के लिए आप उनको उनका जो नमूने हैं वो ले सकते हैं, वहाँ जाकर भी ले सकते हैं, और उन नमूनों को वहाँ पाकिस्तान से भी उसकी लेबॉर्ट्री करवाया जा सकता है, और ऑफिशियली तौर के ऊपर पाकिस्तान की एजेंसीज के जरिए बाहर भी करवाया जा सकता है। तो ये बात जो जहाँ तक मियां नवाज शरीफ साहब की बात है कि अगर उनको कंप्लेंट को दायर हो सकती है कि नहीं, तो कंप्लेंट तो दायर हो सकती है, लेकिन उस कंप्लेंट को साबित करने के लिए फिर मियां साहब को पाकिस्तान वापस आना पड़ेगा, और फिर पाकिस्तानी जो हमारी MLC है, जो मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट है, वो फिर अगर एक इशू होता है इनके फेवर में कि इनको जहर दिया गया, तो फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे जाती है, वो उस वक्त उसका वक्त तब स्टार्ट होगा जब ये बात सामने आ जाएगी। तो इसलिए मियां नवाज साहब जो पाकिस्तान में यहाँ नहीं हैं, वो बाहर हैं, और उनका इलाज जो है वो वहाँ प्राइवेटली करवाया जा रहा है, और उस दौरान अगर कोई ऐसी कोई रिपोर्ट वो बनवाते हैं, तो वो फिर उनकी फैमिली के ऊपर ये बर्डन होगा कि अगर वो इसका कुछ एक्शन करना चाहते हैं तो उनको पाकिस्तान में आना पड़ेगा। दुआगो हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अल्लाह ताला सेहत कामला अता फरमाए, क्योंकि पाकिस्तान के बहुत से वोटर्स के, सपोर्टर्स के वो रहनुमा हैं, और हम हर लीडर, हर रहनुमा के बारे में यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामला अता फरमाए, चाहे वो परवेज मुशर्रफ हैं या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलते हैं। अगली कहानी का ताल्लुक इस्लामाबाद हाईकोर्ट से है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने आज ये सवाल रेज किया है, ये सवाल उठाया है कि पार्लियामेंट की मौजूदगी में ऑर्डिनेंस कैसे जारी किए जा सकते हैं। ऑपोजिशन दूसरी जानिब कहती है कि ऐवान को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बना दिया गया है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर अलादात सदीकी मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कौन सा केस था, मजीद क्या रिमार्क्स दिए और फैसला क्या होगा। हमारे साथ अलादात सदीकी मौजूद हैं। जी अलादात,
जी इस्लाम आबाद हाई कोर्ट ने 8 सजाती आदमियों के खिलाफ मुस्लिम लीग नून की दरख्वास्तों पर समाप्त की। 4 सीनियर वकला को अदालती मुआवनीन मुकर्रर करते हुए सेक्ट्री कानून से 2 हफ्तों में तहरीरी जवाब तलब कर लिया है। अदालत आलिया के चीफ जस्टिस अकर मुनल्ला ने मुस्लिम लीग नून की जानब से 8 सदारती आदमियों के खिलाफ दरख्वास्त पर समाप्त की। दौरान समाप्त दरख्वास्त गुजार रुकन कौमी असम्बली मोहसिन शाहनवाज अपने वकील के हमरा अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने वकला से इस्तफ्तार किया, क्या अभी आर्डिनेंस आ गया है? जिस पर वकला ने दलाइल दिए कि आर्डिनेंस आ गया, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए, पार्लियामेंट को बाईपास करके हुकूमत किस सूरत हाल में आर्डिनेंस जारी कर सकती है? क्या पहले से जारी करदा आर्डिनेंस वापस नहीं हो गए? जिस पर वकला ने दलाइल दिए वापस नहीं लिए, बल्कि मजीद आर्डिनेंस भी जारी किए जा रहे हैं और 1 माह से ज्यादा का अरसा हो गया है, हुकूमत ने जवाब जमा नहीं कराया, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए, अभी क्या आर्डिनेंस आया है? तो अदालत को बताया गया कि नए तरमीमी आर्डिनेंस आया है जिसमें बिजनेस और ब्यूरोक्रेट्स को तहफ्फुज़ हासिल है। आर्टिकल 89 का स्कोप आर्डिनेंस जारी करने के हवाले से बहुत कम है। हुकूमत आइन की खिलाफवर्जी की मुर्तकिब हो रही है, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए कि ब्यूरोक्रेट्स को तहफ्फुज़ के हवाले से तो 2016 में सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी है, सुप्रीम कोर्ट की पुष्टि में पहले ही ब्यूरोक्रेट्स को इस तरह नहीं बुलाया जा सकता, जिस पर दरख्वास्त गुजार ने मौकफ अपनाया कि जो कानून साजी की गई जो नामुकम्मल मामला है नैब सियासी तौर पर इस्तेमाल होता रहा है। जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क किए कि अदालत सीनियर वकला रजा रबानी मखदूम अली खान बाबर आवान आबिद हसन मंटो को अदालती मामूनीन मुकर्रर करती है, अदालत को सवालात बनाकर अदालती मामूनीन को भेजेगी, वो तहरीरी जवाब जमा करा दें। अदालत ने सेक्ट्री कानून और इंसाफ को 2 हफ्ते में तहरीरी जवाब जमा कराने की हदायत करते हुए समाप्त मंतवी कर दी। जी बहुत बहुत शुक्रिया आला दाद सिद्दीकी। यूँ महसूस होता है कि आने वाले दिनों के अंदर ये एक बहुत बड़ा केस बनकर सामने आएगा। अदालती मुआवनीन बड़े वकीलों को मुकर्रर कर दिया गया है, उनकी जानिब से क्या आ रही है, आइन और कानून इस हवाले से क्या कहता है अब्बास सदर साहब, ऑर्डिनेंस किस हालात में किस सूरत हाल के अंदर जारी किए जा सकते हैं, और अगर ऑर्डिनेंस ही जारी करने हैं तो फिर इस ऐवान की क्या ज़रूरत है? द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973 का आर्टिकल 89 जो है वो डिफाइन करता है कि प्रेसिडेंट के पास पावर्स हैं ऑर्डिनेंस जारी करने की। अब आप आ जाएं इसको सिंपल सादा से लफ्ज़ों में समझ लें कि प्रेसिडेंट के पास बहुत सी और पावर्स भी हैं, जैसे कि वो सेंटेंस किसी की सज़ा को भी पार्डन कर सकते हैं, ऐसे हालात के ऊपर कुछ सर्टन कंडीशन इम्पोज कर दी गई, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है सिर्फ कि नेशनल असम्बली या सेनेट का जो उसका सेशन है वो ना हो रहा हो। अगर वो नहीं हो रहा और प्रेसिडेंट इज सेटिस्फाइड डेट द सर्कमस्टांसिस एग्जिस्ट किसके लिए जो आगे वो करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे जिस तरह पहले मैंने अर्ज़ की कि प्रेसिडेंट की सेटिस्फेक्शन रिक्वायर्ड है ऑर्डिनेंस जारी करने के लिए। जहाँ तक ये बात है कि जी असम्बली मौजूद है, सेनेट भी अपना असम्बली में पार्लियामेंट मीन के सेनेट एंड नेशनल असम्बली मौजूद है, तो इसलिए प्रेसिडेंट के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो जी अपना ऑर्डिनेंस जारी नहीं कर सकता, या अगर कर सकता है तो वो 2 कर सकता है, 1 कर सकता है। अच्छा अब्बास साहब, जो मैं इसकी रूह समझ सका हूँ, जो एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ मुझे ये समझ आता है कि जब पार्लियामेंट का इजलास ना हो रहा हो तब आप ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं, लेकिन इस मुल्क के अंदर जब जदीद कम्युनिकेशन के निज़ाम आ चुके हैं, जब आपकी रसाई जो है मुल्क के किसी भी हिस्से से चंद घंटों के अंदर मुमकिन है, ऐसी सूरत हाल के अंदर पार्लियामेंट का इजलास बुलवाना कौन सी रॉकेट साइंस है, कौन सा ऐसा मुश्किल काम है कि आप पार्लियामेंट का इजलास नहीं बुलवाते? कानून साजी ऑर्डिनेंस एक अहम मामला होता है, अगर आप ऑर्डिनेंस लेकर आ रहे हैं तो इसका मामला मतलब यह है कि मामला इंतहाई हसास नौयत का है, फिर पार्लियामेंट का इजलास भी बुलवाया जा सकता है, फिर ऑर्डिनेंस जारी करने का कोई तुक कोई मंतक समझ नहीं आती। यूं महसूस होता है कि ऑर्डिनेंस जारी करने का इख्तियार ऐसे हालात में जब पार्लियामेंट का इजलास भी बुलवाया जा सकता हो कहीं ना कहीं मैलाफाइडी है। देखिए, आपको लॉ एक प्रिविलेज देता है, एक प्रेसिडेंट को, एक प्राइम मिनिस्टर को, एक पार्लियामेंट को, या इधर वे किसी भी लेवल के किसी ऑफिसर्स को, तो या तो आप वो लॉ खत्म करेंगे तो या फिर आप उसके ऊपर उस पर कदगन लगाएंगे। अब आप मुझे बताएं कि पार्लियामेंट का जो अपना आइन का आर्टिकल 89 है
वो क्लियर कट प्रेसिडेंट को ये अथॉरिटी देता है कि अगर वो समझता है कि हालात ऐसे एग्जिस्ट करते हैं जिनके अंदर इस वक्त कोई नया लॉ लाना है और उस वक्त सेनेट या नेशनल असेंबली का कोई सेशन ना जारी हो तो वो जारी कर सकता है। अब ये एक उसकी प्रिविलेज है, उसकी विल है, उसकी सोच है, उसके अगर वो समझता है तो। अब आ जाए आप इसको कोर्ट में आप लेके आ गए, आपने कहा जी कि ये प्रेसिडेंट जो प्रेसिडेंट ये इन्होंने गलत किया है कि इन्होंने असेंबली को इजलास नहीं बुलाया बल्कि ये ऑर्डिनेंस जारी कर दी है। तो असेंबली का इजलास बुलाना जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के उसकी उसके दायरा कार में नहीं है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने तो अगर उसको प्राइम मिनिस्टर की तरफ से या खुद वो सेटिस्फाई होता है कि वो इस तरह का कानून को जारी होना चाहिए, लेकिन अदरवाइज भी देखें, अब वो कानून जो है वो मुस्तकिल बुनियादों पर तो ऑर्डिनेंस नहीं जाता ना, वो तो 120 डेज में उसकी वैसे बस उसके अंदर मैं उसको पेश आपकी करना सारी जरूरी बात को है। अंडरस्टैंड कर रहा हूँ, लेकिन ये जितने भी एलिमेंट्स आपने बताए हैं कि स्पीकर ने इजलास बुलवाना होता है, सदर मुमलिकत के इख्तियारात और हैं, ये तमाम तर रियासती मशीनरी है, रियासती मैकेनिज्म है, और सदर को अलहाम तो होता नहीं है कि मुझे ये ऑर्डिनेंस लेके आना है। जाहिर है एक लीगल टीम है वो बताती है, वजारत कानून इस हवाले से सदर को मुतला करती है, तो यहाँ पर आपको मैला फाइटी नजर नहीं आती कि जब पार्लियामेंट का इजलास बुलवाया जा सकता है, अराकीन पार्लियामेंट जिनको वोट दिए गए हैं, जिनका ये प्रोगेटिव है कि कानून साजी करें, वहां पर आप एक ऑर्डिनेंस लाकर थोप दें 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, और उसके बाद फिर उसको एक्सटेंड करते रहे। यहां पर मैलाफाइडी की मुझे स्मेल आती है, मुझे यूं महसूस होता है कि यहां पर दाल में कहीं कहीं काला मौजूद है। बिल्कुल ये दुरुस्त आपने कहा कि जो इस आर्टिकल का 89 का जो इतलाक है वो हर गवर्नमेंट जो है वो अपने मतलब के जो कानून जो समझती है कि उसको पार्लियामेंट में फौरी तौर पे अगर हम लाएंगे तो या तो ये इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा और या फिर उसके वो जो हासिल करना चाहते हैं नतायज वो हासिल नहीं होंगे। तो ऐसे हालात के अंदर तो वो फिर जाते हैं ऑर्डिनेंस की तरफ। जब वो ऑर्डिनेंस की तरफ जाते हैं तो यहाँ ये बात पहले ही आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ कि आप आपके पास अथॉरिटी है, आपका स्पीकर नेशनल असम्बली कॉल करे, बिल पेश हो, बहस हो, आगे बिल सेनेट में जाए, वापस आए, प्रेसिडेंट से पास हो जाए। और ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, 1-2 दिनों में, 4 दिनों में भी ऐसे कई बिल हैं जो पास हुए हैं। अब जैसे कि ये नैब ऑर्डिनेंस है जी जिसके हाँ अंदर तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया गया है, कौन सी इतनी ज्यादा हरी थी इस हवाले से, क्या इतनी तेजी थी, जल्दी थी? अगर 2 दिन का नोटिस या 4 दिन या 1 हफ्ते का भी नोटिस कर दिया जाता तो पार्लियामेंट का इजलास बुलवाया जा सकता था, और मेरा ख्याल है कि अदालत इन्हीं पॉइंट के ऊपर गौर करेगी। आपके नजदीक क्या आप समझते हैं कि अदालत के नजदीक कौन से निकात ऐसे हैं जिनके ऊपर उन्हें गौर करना होगा? मेरा तो ये ख्याल इसमें ये है, मैं स्टूडेंट ऑफ लॉ अपनी हद तक बात कर रहा हूँ कि या तो आर्टिकल 89 अदालत उसको उसके ऊपर सर्टन कंडीशंस इम्पोज करेगी जो कि वो नहीं कर सकती, या फिर अदालत दोबारा से ये पार्लियामेंट को कहेगी जिस तरह के पहले ये अपना जनरल बाजवा साहब के मैटर में कहा गया कि आप इनकी अपॉइंटमेंट, रीअपॉइंटमेंट और टेन्योर अदरवाइज और रिलेटेड चीज़ों के मतलब एनेक्टमेंट करें, तो यहाँ पे भी कह सकती है सुप्रीम कोर्ट। हालांकि ये एक व्यू, दूसरा व्यू पॉइंट ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ वो कर सकती है, तशरीह कर सकती है आइन की, आइन बनाने के लिए नहीं कह सकती कि आप आइन को ऐसे बनाएं वैसे बनाएं। लेकिन चलें लेट्स सी, इसकी ऑप्शन मैं बता दूं कि इसके ऊपर हो का गया, अगर कोर्ट ये बात कोई कहे कि जी वो उसके ऊपर उन्होंने ये को कर नहीं सकते थे तो ये बात गलत है, ऑर्डिनेंस तो वो कर पास कर सकता है प्रेसिडेंट। अब आ जाए कंडीशन, कंडीशन एक है इफ़ ही इज सेटिस्फाइड, वो कहें जी मैं सेटिस्फाइड हूँ, मैं करना चाहिए था इसके ऊपर भी। अब अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इस एक आर्टिकल में के ऊपर इंटरफेयर करती है तो इस आर्टिकल भी दूसरी कंडीशन एक और भी है कि ये आपने 120 डेज के अंदर पार्लियामेंट से मंजूर करवाना है, अदरवाइज उसकी अहमियत ख़त्म हो जाएगी। वो वन उसकी वो पूरी डिटेल लिखी हुई है, उसके अंदर कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि क्या हालात होंगे जिसके अंदर वो सेटिस्फाई, उसकी सेटिस्फेक्शन का जो लेवल है यानी कि प्रेसिडेंट के सेटिस्फेक्शन के लिए कौन से सर्कमस्टांसिस हों तो उसकी सेटिस्फेक्शन समझी जाएगी कि ये दुरुस्त सेटिस्फेक्शन है, और कौन से ऐसे हालात हों तो इसके अंदर समझा जाएगा कि प्रेसिडेंट की सेटिस्फेक्शन दुरुस्त नहीं है, तो
तो यहां पे इस फाइडी को आप कहां पर लेके जाएंगे? क्या आप इंटेंशन की कोई पैरामीटर्स ऐसे जिससे आप ये अंदाजा लगा सकें कि ये ऑर्डिनेंस जो है वो मेलाफाइडी की बुनियाद के ऊपर है बजाय इसके कि इसे पार्लियामेंट के अंदर लेके आया जाता? और माजी के अंदर हमने देखा है कि एक ऑर्डिनेंस 120 दिन के बाद दोबारा इम्पोज कर दिया गया मजीद 120 दिन के लिए, उसे पार्लियामेंट के अंदर नहीं लाया गया। हालांकि ये काम तो रकीन असेंबली का है जिनको हम वोट देकर भेजते हैं। इस मुल्क के अंदर जमहूरियत है तो फिर ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियां आप जमहूरियत के मुनाफी नहीं समझते? आप नहीं समझते कि इस किस्म के कानून जो है उसके अंदर मेलाफाइडी को चेक किया जाना, मेलाफाइडी का एलिमेंट जो है उसे देखना भी इंतहाई जरूरी है? कुछ है कहा आपने कि मेलाफाइडी ऑन द पार्ट ऑफ ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट, मैंने वो पहले अर्ज की किसी कुछ किसी हालात में कोई अपने जाती नतायज ऐसे नतायज हासिल करना चाहती है जो उसको पता है कि इसके पार्लियामेंट के अगर इंटरफेरेंस होगी तो ये नतायज हमें मतलूबा नतायज हमें नहीं हासिल होंगे तो वो ऑर्डिनेंस को दे रही है, तो मेलाफाइडी ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट तो आ गई। लेकिन देखना यह कि आप आगे करेंगे क्या, आपने आगे का आप कर क्या सकते हैं? आप उसमें मैक्सिमम ये कर सकते हैं कि अगर वो ऑर्डिनेंस पाकिस्तान के आइन से मुतसादिम हो या इस्लाम इस्लामी कोई जो हमारा इस्लाम का उसके उससे उससे कंट्रेरी करता हो या फिर कैसी ऐसे लॉ के साथ साथ जो इन फील्ड हो और वो उसको ओवरराइड कर जाए, ऐसे हालात के अंदर तो आप उसको मेलाफाइडी पार्ट के ऊपर या किसी और तरह से उस ऑर्डिनेंस को आप नारायण वाइज डिक्लेयर कर सकते हैं। अदरवाइज ऑर्डिनेंस जारी करना प्रेसिडेंट की अथॉरिटी में है, उसकी मेलाफाइडी को या उस किसी और हालात की वजह से आप उसके ऊपर कदगन जो है वो नहीं लगा सकते। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक चीज़ की तब्दीली की जा सकती है बाय द पार्लियामेंट कि कौन से हालात होंगे जिसके अंदर अगर ऑर्डिनेंस जारी किया जाए तो वो ऑर्डिनेंस जो है वो सही समझा जाएगा, और कौन से हालात हों जिसके अंदर ऑर्डिनेंस अगर जारी, सेशन की बात को मैं साथ आपको कह रहा हूँ कि सेशन ना हो तो ऐसे हालात में कि एमरजेंट मैटर कौन से हैं। अब यहाँ पे एमरजेंट मैटर कौन से हैं इसकी डेफिनेशन कोई नहीं है मास्वा इस बात के अलावा कि प्रेसिडेंट की सेटिस्फेक्शन है और वो ये लॉ या ये ऑर्डिनेंस जारी कर रहा है तो पार्लियामेंट को इसके ऊपर, और ये बहुत अरसा आपको था 1973 से ये चल रहा है तो ये हर गवर्नमेंट करती है और सबको पता है कि यही एक टूल उनके पास बचता है कि जो वो पार्लियामेंट में सेशन में जो है बगैर अपनी मर्जी के कुछ चीज़ें करनी होती हैं तो वो कर सकते हैं। तो इसका एक ये लॉ तो बेसिकली है ही मेलाफाइडी के, मैं समझता हूँ कि इसको अमेंड होना चाहिए, इस हवाले से अमेंडमेंट इसमें ज़रूर होनी चाहिए कि अगर सेशन है, अगर पार्लियामेंट मौजूद है और वो और सेनेट तो मौजूद रहनी ही है, ऐसे हालात के अंदर अगर कोई एमरजेंट मैटर है और वो एमरजेंट मैटर क्या है ये पार्ट ऑफ 89 होना चाहिए जिसके ऊपर यकीनन इस हवाले से अदालत एलिब्रेशन भी करेगी, अदालत कानून की तशरीह भी करेगी। माजी के अंदर भी ये देखने के अंदर आया कि अदालतें पार्लियामेंट को बुलडोज करती रहीं, ऑर्डिनेंस इस तरह से लाए जाते रहे और अब हम तवक्को रखते हैं कि इमरान खान जो ऑर्डिनेंस लाने के खिलाफ थे अपने दौरे अपोजिशन के अंदर वो बुलंद बांग दावे करते रहे हैं कि इस किस्म के ऑर्डिनेंस पार्लियामेंट को बुलडोज करने के मुतरादिफ है। यकीनन इसके ऊपर वो गौर जरूर करेंगे कि इस किस्म के कानून में तरमीम की अशद जरूरत है। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो 2020 यानी 2020 के पहले रेफरेंस की बात करेंगे। नैब ने 2020 के अंदर कौन सा पहला रेफरेंस दायर किया है? वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपको बताया था कि 2020 रेफरेंस की बात करेंगे, कौन सा पहले रेफरेंस फाइल किया गया, लेकिन उससे पहले आपको कराची के अंदर ज़मीनों के ऊपर बड़ी तादाद के अंदर कब्ज़ों की बात करेंगे। कराची के अंदर इलाका मलीर में बड़ी तादाद के अंदर ज़मीनों के ऊपर कब्ज़ा किया गया है, मामला क्या है? हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद हैं। जी नदीम शहजाद। जी राय साहब, कराची के अंदर देखा जाए तो कब्जा माफिया और बिल्डर माफिया मुबैना जो है जमीनों पर कब्जे के किस्से हजारा सामने है, लेकिन इस पर भी देखा जाए तो नैब हुकाम की जन से बोर्ड ऑफ रेवेन्यू अफसरान ने कंटोनमेंट मलीर और अतराफ की जमीनों को जालसाजी से अलाट किया और 20,000 से ज्यादा अपार्टमेंट्स और मकानात के मंसूबे हैं जिन पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो SBCA की जानब से तामीरात की इजाजत दी गई थी। नैब की तरफ से बताया गया जिना एवेन्यू पर भी बने तमाम मंसूबों को सील किया जाएगा और तमाम मंसूबों के मालकान को ने सील तोड़कर जो है वो दोबारा काम वहां शुरू कर दिया था कि वो किसी भी चीज को खातिर में लाए बगैर सीलों को तोड़ दिया, काम दोबारा शुरू किया। इस पर नैब ने लाख
जमीनों पर मंसूबों के जो ऐलान थे इन पर तमाम बिल्डर्स को तहकीक के लिए 17 और 18 दिसंबर को तलब कर लिया है। इस हवाले से पहले ही चेयरमैन नैब जो वो एक्शन ले चुके हैं कि मजार कैद के अतराफ पर जो चाइना कटिंग थी, सरकारी क्वार्टर की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त का इंकशाफात, तजावजात, ऑपरेशन, गैर कानूनी फ्लोर पोर्शन को गिराने का फैसला था। लेकिन इस हवाले से देखा जाए तो बिल्डर जो माफिया मुबीन है वो किसी भी चीज पर अमल दरामद करने को तैयार नहीं है। इनके साथ देखा जाए तो केएमसी के एसबीसीए केबीसीए ये तमाम तर महकमे के जिनकी मिली भगत से तमाम तर काम चल रहा है, इसके अलावा कराची के अंदर ये काम मुमकिन नहीं है। इस हवाले से सहमा बिल्डर से बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजाद आपका। अब्बास सदर साहब, जो सरकारी मुलाजमीन है, सरकारी डिपार्टमेंट है, उनकी मिली भगत के बगैर कब्जे मुमकिन नहीं है। आपने उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया जिन लोगों ने कब्जे करवाए, जिन लोगों ने जाली अपॉइंटमेंट्स करवाई, ओके फाइन। लेकिन मामला यहां पर यह है कि वो लोग जिन्होंने ये घर खरीदे हैं उनको वो रकम कैसे वापस मिलेगी, उनकी एवेल्यूएशन कौन करेगा कि माजी में आपने 20 साल पहले एक चीज खरीदी है, आज उसकी मार्केट वैल्यू क्या है, उन गरीबों का क्या कसूर है, उनके घरों को गिराया जा रहा है। यहां पर कानून क्या कहता है, क्या उस गरीब आदमी को जिसको सरकारी डिपार्टमेंट एनओसी जारी कर रहा है, वो उस एनओसी को देखते हुए घर ले रहा है, उसका कसूर क्या है? राय साहब, जिस रियासत में रियासत इस बात का जवाब ना दे सके कि उसके अपने ही एम्प्लॉयड लोगों की तरफ से किया गया कोई कानूनी काम या गैर कानूनी काम को कानूनी बना के कर दिया गया हो, और उसके अंदर जो बोनाफाइडी होते हैं वो बोनाफाइडी परचेजर या उस अगली उसकी जो रिसीवर होते हैं बोनाफाइडी, अगर साबित भी हो जाए कि उनके एम्प्लॉयर ने, उनके जो मुलाजमीन ने, उनके ऑफिसर्स ने किसी तरह से कोई वायलेशन की है लॉ की, और जो नेक्स्ट कॉर्नर पे दूसरा बंदा है उसकी उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, तो ऐसे हालात के अंदर स्टेट क्या करती है कि अपनी अथॉरिटी यूज़ करती है और वो जो बोनाफाइडी परचेजर है या रिसीवर है उसको डायरेक्ट लॉस पहुंचा देती है। कानून इसको प्रोटेक्ट करता है। लेकिन माजी के अंदर ये देखने में आया है कि उन लोगों को कुछ नहीं मिला कराची के अंदर, जिन लोगों के पथारे थे, जिन लोगों ने अपने ठेले लगा रखे थे, उन लोगों ने पैसे दिए हुए थे कॉर्पोरेशंस को, उनको पर्चियां दी गई थी, उनको अलॉटमेंट लेटर्स दिए गए थे, लेकिन नैब आया, उसने सब कुछ गिरा दिया, तहो बाला करके रख दिया और उन लोगों के घरों के अंदर आज भी फाके हैं। देखिए, ये जो NAB है ना जी, नैब, नैब का मेरा जाती नुकता नजर है कि नैब ने एंटी करप्शन के सारे इख्तियारात अपने पास ले लिए हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज लॉस के अंदर जो इख्तियारात रजिस्ट्रार के पास, सेक्रेटरी कोऑपरेटिव के पास थे, वो सारे इन्होंने ले लिए हैं। इनके ऊपर कोई इस हवाले से कदगन ही नहीं है कि आपने जो दूसरे इदारे देखें, अगर एक इदारा बैठा हुआ है अपने सर्टन काम करने के लिए, तो उस इदारे के मामलात के अंदर जाके उसमें आप उनको पकड़ते हैं, पकड़ने के बाद उनको आप जेल में हवालात में लाते हैं और रिमांड पेश करते हैं। इधर मेरा एक इख्तलाफ होता है, ऑलवेज मैं ऑनरेबल जजेस से ये रिक्वेस्ट करता हूँ बड़ी मुतबाना, कि आप जो प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ आप अटैच कर देते हैं नैब के साथ, जी नैब ने ये बंदा पकड़ लिया, ये इस प्रोजेक्ट के अंदर नैब इन्वॉल्व हो गई, उसने ये चार लोग पकड़ लिए, तो एक माइंड में हमारा एक माइंड बन चुका हुआ है, और कोर्ट्स जो हैं वो भी तकरीबन इसी माइंड में काम करती हैं कि प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ उसके साथ अटैच कर दिया जाता है, जबकि अगर वही एक थानेदार एक पुलिस वाला फाइल लेके आए और वही आर्गूमेंट हम वहां पे उस वाले से करें तो शायद कोर्ट का व्यू अक्यूज की फेवर में चला जाए। लेकिन नैब कोर्ट के तो यहां पर कानून का तकाजा है ना, नैब के कानून के अंदर ये लिख दिया गया है, हमारे कानून साजों ने ये सब कुछ किया और आज वो पछताते नजर आते हैं इस कानून के ऊपर। जी नहीं, लेकिन ये यहाँ एक बड़ी अहम बात है, कानून तो बन गया लेकिन कानून के साथ कोर्ट्स बनी ना, नैब कोर्ट्स भी तो हैं। अब अगर एक कानून नैब की अथॉरिटी, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है एक चीज कर रही है, तो मेरा तो ये मुशाहिदा है, मैं कोई एलिगेशन नहीं लगा रहा, कि जो नैब कोर्ट्स हैं वो तकरीबन वही कुछ कर रही होती हैं जो कि नैब की प्रोसिक्यूशन कर रही होती है, उसी को फेवर दी जा रहे होते हैं। अब आप देखें कि रिमांड 90 डेज तक भी लोगों के पूरे करते हैं, 90 दिन का रिमांड पूरा करवा देते हैं, करना ही करना है। अब कोर्ट जो बैठी हुई वहां, जिसको हम बतौर अगर एक डिफेंस काउंसिल हम खड़े हो गए, जब अदालतों में ये ऑनरेबल कोर्ट को बता रहे होते हैं कि आज इसका 45वां दिन रोज है और नैब ने जितने डॉक्यूमेंट्स पहले इकट्ठे किए थे उसके अलावा एक भी और इकट्ठा नहीं हुआ,
तो 15 मिनट के वेट के बाद ऑर्डर आता है 14 दिन का मजीद रिमांड। अब अगर एक एक इस चीज के ऊपर गौर कर लिया जाए, अगर थोड़ा सा ऑनरेबल कोर्ट्स नैब की प्रजम्पशन ऑफ ट्रुथ से बाहर निकलें और उनको प्रोसिक्यूशन एजेंसी समझें और एक्यूज को फेवरेट चाइल्ड ऑफ द कोर्ट समझें, तो ऐसे हालात के अंदर उनको कहीं पे कट भी लगाएं, कहीं भी रोकें। अदालतों को एक न्यूट्रल अदारा समझा जाता है और यकीनन हमारे मुल्क की आला अदालतें एक न्यूट्रल अदारा हैं भी, लेकिन मातहत अदालतों को भी यह सोचना चाहिए कि कानून उनको भी एक न्यूट्रल अदारा ही कहता है। और जहां तक ये मामला है कि कानून लोगों की सहूलत के लिए बनाए जाते हैं, ना कि लोगों को तंग करने के लिए बनाए जाते हैं, अगर कानून के अंदर कोई कजियां खामियां मौजूद हैं तो उनको दूर करना कानून साजों का यानी पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है, ऑर्डिनेंस इस जरूरत को पूरा नहीं करते। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो है पाकिस्तान।